आप लोगों ने ब्रेकफास्ट किया? दौड़ के बाद लंच करेंगे सीधा। हाँ गुड। सैंड साथ होनी चाहिए, एक दिन नहीं खाएंगे क्या होगा। दौड़ना बैड। बैठ जाओ आराम से बैठ जाओ, खुद से बैठ जाओ, बैठ जाओ ऐसे बैठो, वहाँ से आप लोग बैठ जाओ, बैठने को बैठो, कुछ नहीं होगा। क्या किसमें क्या दिक्कत है? कोई का नाम बताओ, आवाज है तो कर मना कर रहा है ना। तुम्हारे नहीं चाहिए यार, पहली बात हमसे भी दिए लोगों का तो नहीं है, खुद जिंदगी पड़ेगी तो आएंगे।